Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we will start discussing about social media marketing. Social media marketing, beta, ye aapka specialization ka subject hai with respect to marketing. And social media marketing, the code of this subject is MKT619. Today we will start the horizontal revolution, the first chapter of your course, which is relevant to the importance of social media. What is the social media and how the social media is similar to the traditional media? Aap beta jaise marketing ke students hain, you are going to understand that marketing concepts and how these marketing concepts are been applied and what are the horizontal relationship with respect to traditional marketing and social media marketing. Is beta jo hamara first week or first chapter hai, aaj hum ek overview ya brief introduction lenge social media marketing ke bare mein. Social media marketing jo hamare learning objectives hain for this chapter is based on six aspects. The first is, what is social media marketing? How is social media marketing similar to traditional media? Second, what are the major zones associated with social media? Jab beta hum social media ki definition ko discuss karenge, then we will discuss about what are the major areas on which the social media is going to be transforming the marketing tools, and what is Web 2.0 and what is the defining characteristics of Web 2.0. What are the value parameters of Web 2.0? These are the technical aspects, Web 1.0 and Web 2.0. Jo beta aapne business communications and business information technology ke subject ko go through kiya hoga. You have seen and read about the terminologies of internet related to designing of interactive behavior and one way or two way communication. Isko hum traditional language mein web 1.0 and web 2.0 kehte hain. In the second part of this chapter, we will discuss how does social media create a value chain and how this value chain explain different kind of channels, internet capabilities, interaction, and different devices through which they can assess the consumer or the participation level and how the consumer participate in different kind of things. Jo last two points hamare is chapter mein beta discussion, under discussion aayenge, wo ye hai ke ji social media marketing hai kya aur iska role क्यों इम्पॉर्टेंट है और इसकी पार्टिसिपेशन का जो लेवल है उससे कौन कौन सी ट्रांसफॉर्मेशंस आ सकती हैं और जो हमारे मार्केटिंग के पीस हैं उसमें क्या चेंजेस आई हैं आफ्टर सोशल मीडिया हैज बिकम अ टूल ऑफ मार्केटिंग और इसकी वजह से हमारी जो हॉरिजॉन्टल रेवोल्यूशन है विद रिस्पेक्ट टू प्रोडक्शन कॉन्सेप्ट टू प्रोडक्ट कॉन्सेप्ट एंड देन द मार्केटिंग कॉन्सेप्ट एंड देन द डिजिटल मार्केटिंग एलिमेंट टूवर्ड सोसाइटल एलिमेंट जो आजकल मार्केटिंग कोर स्कॉलर्स डिस्कस करते हैं. लास्ट थिंग इज दैट व्हाट आर द मार्केटिंग ऑब्जेक्टिव्स एंड हाउ दीज ऑब्जेक्टिव्स कैन हेल्प द ऑर्गेनाइजेशन टू मीट देयर सोशल मीडिया एंड कंपेन्स और सोशल मीडिया मार्केटिंग मिक्स किस तरह का होता है और मार्केटिंग मिक्स में कौन कौन से टूल्स शामिल हैं. सो बेटा हम सोशल मीडिया के यूजर्स हैं. We are born in that world जहाँ पर हमने social media देखा और हमने एक digital age देखी. इस digital age ने क्या किया कि हमारे इर्द गिर्द जितनी भी हमारी communication tools हैं, हमारे लोगों से communication parameters हैं, उसमें किसी ना किसी तरीके से एक media का role रहा है. Either it is a social media or it is a digital media, print media or telephone discussion with that. So the term digital means the thing people want to have some discussion with that. So beta social media se pehle humne jo cheez samajhni hai wo ye hai ke digital world kya hota hai aur digital world ki kya importance hai aur us digital relationship
जो एक स्टूडेंट या एक कस्टमर इंगेज करता है उसके क्या तरीकाकार हैं। बेटा आप जब भी एज अ कस्टमर और एज अ जनरल सिटीजन, व्हेन यू वेक अप इन द मॉर्निंग, यू इंटरेक्ट विद सम काइंड ऑफ डिजिटल मीडिया। इट्स अ डिजिटल मीडिया बेस्ड ऑन योर वॉच। यू हैव सीन द मैसेजेस ऑन योर वॉच, और यू हैव जस्ट पिक द मोबाइल फोन एंड सी व्हाट काइंड ऑफ सोशल मीडिया इंटरेक्शन इज गोइंग देयर। आपके मोबाइल पे SMS आए हैं कि नहीं। तो बेटा सम काइंड ऑफ डिजिटल मीडिया इज वन वे एंड सम काइंड ऑफ डिजिटल मीडिया इज टू वे। जब बेटा टू वे डिजिटल मीडिया की बात आती है तो हमारे पास इंटरेक्टिव मीडिया आता है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया वेब 1.0। बेटा ये वेब 1.0 आर मोस्टली वन वे कम्युनिकेशन डिवाइसेस, जिसमें SMS, ईमेल्स आ गई, MMS आ गए। दीज आर वन वे कम्युनिकेशन, पीपल जस्ट सेंड यू मैसेज। लेकिन जो सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया बेटा एक इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म है जिसमें लोग 24/7 एक रियल टाइम सिनेरियो में अवेलेबल होते हैं, और लोग उनसे डिस्कशन करते हैं। पीपल हैव सम काइंड ऑफ इंटरेक्शन एंड इंटरकनेक्टेड बिहेवियर फ्रॉम दैट। सो इट तो बेस्ड ऑन दैट, बेस्ड ऑन डिजिटल एलिमेंट, बेस्ड ऑन द इंटरनेट एलिमेंट। इसके बाद बेटा एक जो टर्मिनोलॉजी दुनिया में इंट्रोड्यूस करवाई गई उसको हम सोशल मीडिया कहते हैं। सोशल मीडिया आर द ऑनलाइन मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन। जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया कि सोशल मीडिया इज अ मीन ऑफ डिजिटल कम्युनिकेशन। सो डिजिटल कम्युनिकेशन मीन्स के पीपल हैव कम्युनिकेटेड द मैसेजेस और कम्युनिकेटेड देयर इंफॉर्मेशन फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर, और फ्रॉम वन कस्टमर टू अनदर, फ्रॉम ऑर्गेनाइजेशन टू अनदर, एंड देन दे कन्वे दैट मैसेज इन टर्म्स ऑफ शेयरिंग, इन टर्म ऑफ कमेंटिंग, इन टर्म ऑफ लाइकिंग, इन टर्म ऑफ हैविंग डिस्कशन ऑन दैट। सो When the online means are in terms of communication, convenience, collaboration and cultivation. Collaboration mean people use to collaborate to create content from different means of social media, and the cultivation is that how they promote that media. The reason for using a social media platform is to get interconnected and interdependent on the network of people, communities and organization in order to enhance technological capabilities and mobility. बेटा इस डेफिनेशन को आप अगर ब्रेक डाउन करें तो सबसे पहले डिजिटल मीडिया हमारे पास हमारे 4 C's एक कम्युनिकेट करता है। इट्स लाइक अ कम्युनिकेशन, कल्टीवेशन, कन्वीनियंस एंड कलेबरेशन। सो जब आपके 4 C's फुलफिल होते हैं इन ऑर्डर टू गेट इंटरकनेक्टेड। पर्पस क्या है सोशल मीडिया का? टू गेट इंटरकनेक्टेड एंड इंटरडिपेंडेंट। किन चीजों के डिपेंडेंट होना है बेटा, और कौन से काम किन चीजों के डिपेंडेंट हो के आपने कौन से 4 आउटपुट लेने हैं? आपने लोगों से कम्युनिकेट करना है, लोगों को कन्वीनियंस देनी है, लोगों से कोलैबोरेशन करनी है और कल्टीवेशन करना। अब ये बेटा तमाम इंटरडिपेंडेंस और इंटरकनेक्टेड बिहेवियर्स नजर आएंगे एक नेटवर्क ऑफ पीपल में। जैसे कि आप अपने नेटवर्क का मतलब ये है कि आपके फेसबुक पे आपके कितने दोस्त हैं, दिस इज योर नेटवर्क। आपके ट्विटर पे कितने फॉलोअर्स हैं, इंस्टाग्राम पे आप कैसे देखते हैं, कई ओपन ओपन नेटवर्क्स होते हैं, कई क्लोज ग्रुप्स होते हैं जिन्हें आप ग्रुप्स कह सकते हैं। नेटवर्क ऑफ पीपल मीन्स दैट हाउ मैनी पीपल आर कनेक्टेड विद दैट। अगर आप इसकी एक हब बना लें तो सेंटर इज सेंटर पर्सन और द सेंट्रलाइज्ड थिंग इज दैट व्हाट्स योर सोशल मीडिया। अब आपका सोशल मीडिया किन किन चीज़ों से कनेक्ट है, इसके बाद आप डिफरेंट कम्युनिटीज ज्वाइन करते हैं। लाइक वी लिव इन अ सिटी ऑफ पाकिस्तान, सो वी लाइक टू ज्वाइन द कम्युनिटी ऑफ पाकिस्तान। देन वी हैव टू वर्क ऑन द एलिमेंट्स दैट आर रिलेटेड टू ऑर्गेनाइजेशन, एंड ऑर्गेनाइजेशन हैव डिफरेंट टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज इन ऑर्डर टू इन्हेंस द प्रोडक्ट प्रमोशन। हम जब मार्केटिंग सेंस में आते हैं तो जो हमारे टारगेटेड कस्टमर हैं वो ऑर्गेनाइजेशन के डिफरेंट मीडियाज को, डिफरेंट कम्युनिटीज को ज्वाइन करते हैं। किस लिए? इन ऑर्डर टू कम्युनिकेट
or in order to relate themselves or in order to collaborate with the organization. अब collaboration किस तरह होगी, जैसे Coca-Cola का Coke Studio है, आप उसको सुनते हैं, YouTube चैनल को लाइक करते हैं, उसको शेयर करते हैं, उसकी व्यूवरशिप को इंक्रीज करते हैं, कोलैबोरेट विद Coke Studio, आप उसको अपना स्टेटस लगा लेते हैं, आप उसके नीचे कमेंट्स करते हैं, उसको हैशटैग बनाते हैं. अब इससे कल्टीवेशन क्या होगी, यू आर प्रमोटिंग द ब्रांड ऑन द अदर हैंड. सो ये तमाम चीज़ें जब करते हैं तो हमारी टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज, जो एक ऑर्गेनाइजेशन की टेक्नोलॉजिकल एस्पेक्ट है या टेक्नोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है इन टर्म्स ऑफ ब्रांड वैल्यू, इन टर्म्स ऑफ सोशल मीडिया, इन टर्म्स ऑफ फॉलोशिप, वो ज़्यादा हो जाती है. जब बेटा तमाम लोग किसी चीज़ों को शेयर करेंगे तो मोबिलिटी इज़ अ पार्ट ऑफ दैट. ये तमाम चीज़ें बेटा एक अच्छी और सोशल मीडिया लाइफ को जनरेट करती हैं. आप सोशल मीडिया लाइफ का क्या मतलब है बेटा, सोशल मीडिया लाइफ का क्या मतलब है कि हमने एक इस तरह का लाइफ को जनरेट करना है जहाँ पर लोग ज़्यादा से ज़्यादा रियल टाइम इंटरेक्शन करें. रियल टाइम इंटरेक्शन का मतलब है कि जितनी ज़्यादा हमारी बेस होगी, जितनी ज़्यादा हमारी फैन फॉलोइंग होगी, जितनी ज़्यादा हमारा एक्टिव यूज़र होगा, उतना ज़्यादा एक कम्युनिटी का सोशल नेटवर्क क्रिएट होता है और उससे रिलेशनशिप बिल्ड होती है. ये बेटा अगर आप इसको ट्रेडिशनल मेथड में देखें तो द बेस्ट फ्रेंड और योर फैमिली मेम्बर्स वेयर यू आर लिविंग और इन विच कम्युनिटी यू आर लिविंग, तो आपके जो नेबर्स होंगे, आपके जो बहुत अच्छे बेस्ट बडीज होंगे, दे हैव मोर इंटरेक्शन विद यू देन एज कम्पेयर टू अदर पीपल हुम यू नो. सो द सोशल मीडिया टू वे इंटरेक्शन इज द बेसिक गोल फ्रॉम वेयर यू कैन गेट मोर इंटरेक्टिविटी एंड कनेक्टिविटी विद द पीपल. अब बेटा ये इंटरनेट कनेक्टिविटी या आपकी जो सोशल कनेक्टिविटी है, इसकी वजह से हम सोशल मीडिया को एक सोशल नेटवर्क कहते हैं. एक ऐसा नेटवर्क जिसकी फंक्शनैलिटी नॉट बियॉन्ड रिलेशनशिप होती है, जिसकी फंक्शनैलिटी में सोशल वैल्यू क्रिएट करना होता है. सोशल वैल्यूज का क्या मतलब है कि अगर हम सोशल मीडिया की एक एप्लीकेशन की एग्जांपल लें, लाइक वी टेक फेसबुक आउट ऑफ दैट, तो फेसबुक बेटा जितने फेसबुक के यूजर्स हैं, इफ़ यू कंपेयर द यूजर्स ऑफ द फेसबुक, यू कैन अंडरस्टैंड दैट कि इसकी पॉपुलेशन दुनिया के जो तीसरा चौथा बड़ा मुल्क है उसके बराबर पॉपुलेशन, और डे बाय डे पीपल आर बिकमिंग न्यू यूजर्स ऑफ फेसबुक. ऑन द अदर हैंड फेसबुक को अगर आप डे वन से देखें तो फेसबुक didn't provide any interactivity. People joined the Facebook and create interactive behavior out of that. So social media is the number one activity in the world. So based on the number of users people have, ye beta jo user information aapko di gayi hai, it's like 5 to 6 years old. So if we take that where people are now 200 million users, no member of the Facebook and people are using a TVC for more than 30 to 40 years. So there are 94 companies use one kind of social media in order to get recruitment, a part of that, ताकि लोगों का आप एक professional attitude दे सके. Social media का purpose जो है वो अभी हम discuss करेंगे. We have 5 to 6 social media apps. ये तो just आपको social media की just brief discussion बता रहा. सोशल मीडिया ऑन द अदर हैंड ये सोशल इंगेजमेंट्स कैसे क्रिएट करता है. लाइक अ स्टडी इन यूनाइटेड स्टेट्स डिस्क्राइब दैट 1 out of 6 कपल मैरिज ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर इन मीन ईयर 2015-16 मेट थ्रू सोशल मीडिया साइट. हमारे भी लोग सोशल मीडिया को इंटरेक्टिविटी के तौर पे यूज करते हैं. पीपल फाइंड न्यू फ्रेंड आउट ऑफ दैट. क्यों कि आपके सोशल बिलोंगिंग या सोशल इंटरेक्शन आपकी किसी न किसी एलिमेंट की बेस पे होती है. जैसे For example, I play football, so I have more interactivity with those people who like to play football, or they have the similar choice of loving my European county team or having same favorite team. Like if we talk about our country, so the Pakistan cricket team. If you like the page of Pakistan Cricket Board PCB and you have a more active participation level on that, तो आप बहुत ज़्यादा ऐसे लोगों को जानते होंगे जो बहुत ज़्यादा active हैं PCB पे, PCB के Facebook पे. So
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पेज की वजह से आपका इंटरेक्टिविटी बिहेवियर लोगों से इंक्रीज हो गया. ऑन द अदर हैंड देर आर 4 बिलियन पीपल हु शेयर द कंटेंट एंड हैव द शेयरिंग लेवल. सो 4 बिलियन लोग हर रोज अपना कंटेंट शेयर करते हैं. फॉर सच अ ह्यूज कंटेंट यू कैन गेट इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू योर ब्रांड और द कस्टमर. ये बेटा कुछ मेजर सोशल मीडिया एप्स हैं. Like we start with Facebook. Facebook is a social sharing site. यानी Facebook एक इस तरह की साइट है जिसकी social sharing बहुत ज़्यादा. People share their social oriented elements. Social oriented elements ऐसे elements जो कि वो अपने colleagues से अपने friends से share करते हैं. So this is a social sharing element, and that social sharing element is a large opportunity for getting consumers with likeness, consumer with sharing the content. और जब आप किसी शेयर किसी कंटेंट को शेयर करते हैं तो पीपल यूज टू लाइक कमेंट एंड हैव सम थिंग आउट ऑफ दैट. सो व्हेन यू हैव द सेम काइंड ऑफ पीपल विद यू बिलोंग टू योर सेम टारगेट ग्रुप एंड दे हैव द सेम जनरेशन एंड दे हैव द सेम एट्रीब्यूट्स इन टर्म ऑफ ए प्रोडक्ट परचेज. उनकी जब हम सोशल एलिमेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं तो वी कैन अंडरस्टैंड देयर साइकोलॉजिकल बिहेवियर. सिमिलरली ऑन द अदर हैंड वी विल टॉक अबाउट लिंक्डइन. लिंक्डइन बेटा सोशल नेटवर्किंग साइट है, लेकिन वो सोशल नेटवर्किंग साइट इज रिलेटेड टू बिजनेस ओरिएंटेड. लोग वहां पर बिजनेस ओरिएंटेड सोशल इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं. पीपल used to participate in corporate brands. People used to participate in different kind of potential and non-potential networks जहाँ पर वो अपने जो business gurus हैं या अपने business models हैं या दुनिया के जो top 100 businesses हैं उनके CEOs को follow करते हैं, उनकी lead को analyze करते हैं, उनके बारे में एक association रखते हैं और based on that they understand how to run a business. अब इन तमाम बिजनेस रिलेशनशिप्स में हमारे पास एक आउटकम आता है जिसको हम ये कह सकते हैं कि जब आप सेम बिजनेस कैटेगरी के होंगे यू हैव टू आइडेंटिफाई इजीली कनेक्ट विद दोज पीपल हु हैव द सेम बिजनेस डोमेन और यू और दोज पीपल हु अंडरस्टैंड योर बिजनेस एज द वे यू अंडरस्टैंड योर बिजनेस. मीन्स लाइक अगर आप एक ऑनलाइन नेटवर्किंग का काम कर रहे हैं, आपका एक हार्डवेयर स्टोर है, तो वहाँ पर अगर आप हार्डवेयर का नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे या हार्डवेयर की कम्युनिटी को ज्वाइन करेंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और हद से ज़्यादा आपको कनेक्टिविटी मिलेगी उन लोगों के साथ जो सिमिलर हार्डवेयर बिजनेस में इन्वॉल्व हैं और वो आपको नए नए टूल और नए इनोवेटिव बिहेवियर बताएंगे, वो आपको कॉर्पोरेट पोटेंशियल करंट एसोसिएशन बताएंगे, वो आपको फ्यूचर ग्रोथ के बारे में वहाँ से पता लगेगा, वहाँ से आपको एकेडमिकली पढ़ने के बारे में पता लगेगा. अब बेटा अगर ऑन द बेसिक साइड ऑफ टू थिंग्स फेसबुक आर मोस्टली यूज बाय द टीनएजर्स और द पीपल हु आर इन द नेक्स्ट जनरेशन विच इज 21 ईयर्स टू 35 years. On the other hand, अगर आप LinkedIn को देखें, LinkedIn पे graduate या like here it is described that 79% of users are 45% and older. इसका मतलब एक business professional जो 35 years का है, जो कि job कर रहा है, जो कि business कर रहा है, जो कि consultancy provide कर रहा है, जो कि किसी ना किसी तरीके से business related है. 80% people have LinkedIn content and they have LinkedIn profiles. You can join them, you can discuss them. Or 240 million around the globe are the people who are connected with that. आज बेटा ये part one हमारा था. This is our introductory lecture. So I just describe what is a social media and how we connect with the social media. बेटा इस chapter के बाकी learning objectives को हम इंशाल्लाह upcoming week में और upcoming lectures में discuss करेंगे. Till then, thank you very much. Have a good day. Thank you.